गाइस ज्ञान गेमिंग, जिसको देखकर मैंने फ्री फायर डाउनलोड किया था, आज वही बंदा लाइव पे आके ऐसा बोलेगा, मैंने कभी नहीं सोचा था। फ्री फायर की जगह पबजी खेलो, भविष्य उसमें। फ्री फायर में कुछ नहीं है। गाइस सच बताओ ना तो ज्ञान भाई ने एकदम सही बोला है कि फ्री फायर गेम में कोई करियर नहीं। लेकिन ज्ञान भाई आप इस बात को अब क्यों बोल रहे हो? क्योंकि गैरीना वालों ने अभी आपका आईडी बैन कर दिया और तो और आप हमें फ्री फायर छोड़ के पबजी खेलने के लिए बोल रहे हो। तो ज्ञान भाई सबसे पहले तो आपको ही छोड़ना चाहिए, क्योंकि आपको देखकर ही तो लाखों बंदों ने गेम डाउनलोड किया है ना। और गाइस आज आप लोग कमेंट में बताना क्या ज्ञान भाई के कहने पे आप लोग फ्री फायर छोड़ के पबजी खेलोगे?